हेलो फ्रेंड्स, ममता की रसोई में आपका स्वागत है। तो मैं आज अपने वीडियो में सर्दी खांसी जुकाम को दूर भगाने का घरेलू उपाय लेकर आई हूँ। तो ये हमारी होम रेमेडी, अब इसको बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, उसके लिए हमने ये गैस पे कढ़ाई को चढ़ा करके और इसमें शुद्ध देसी घी को डाल दी हूँ। अब ये मेरा गर्म हो रहा है। तो देखिए, ये गर्म हो गया है। अब इसमें मैं गेहूँ का आटा डाल रही हूँ। तो ये गेहूं का आटा और इसको मिक्स कर दे रही हूँ। और ये गेहूं के आटे में आयरन और फाइबर होता है, तो ये काफ़ी पौष्टिक होती है। अब इसको हम चलाते रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। लगातार चलाते हुए इस आटे को हमें भूनना है घी में। तो मैं भून रही हूँ इसको, और देखिए लगातार चला रही हूँ ताकि ये जले नहीं और इसमें सोंधी खुशबू आने लगेगी। तब तक इसको भूनूंगी। अब देखिए, ये भुन गया है अच्छी तरह से और खुशबू भी आने लगी है और कलर भी इसका चेंज हो गया है। तो अब इसमें हम हल्दी को डाल देते हैं। तो थोड़ा सा हमने 1 चम्मच भर हल्दी को लिए हैं। अब इसमें मैं हल्दी को डाल देती हूँ और हल्दी को मिक्स कर देती हूँ इसमें डाल करके। तो ये हम हल्दी को इसमें डाल दिए हैं और अच्छी तरह से हल्दी को इसमें मिक्स कर लेते हैं चला करके। देखिए, हमने इसमें हल्दी को मिक्स कर रहे हैं और ये हमारी हल्दी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। तो हल्दी बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और ये लाभकारी भी होती है। तो हल्दी तो इसमें बिल्कुल ही डालना है। अब इसमें मैं थोड़ा सा गुड़ डाल देती हूँ। तो गुड़ हमने पहले से ही बाहर में क्रश करके रख लिया था। अब इसको मैं इसमें डाल करके और अच्छी तरह से इसको भी मिक्स इसमें कर लेते हैं। तो देखिए, हमने इसको चला करके और अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लिया है गुड़ को भी। अब इसमें, क्योंकि गुड़ में चीनी बिल्कुल ना डालें, क्योंकि गुड़ में आयरन होती है और ये गर्म भी करता है। तो देखिए, हमारी गुड़ इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गई है। अब इसमें हम थोड़ा सा गोल मिर्च पाउडर डाल देते हैं। तो गोल मिर्च पाउडर ज़्यादा नहीं डालना है, बस आधा चम्मच भर इसमें डाल देते हैं और इसको भी मिक्स कर लेते हैं इसमें। तो हमने ये मिक्स कर लिया है इसमें। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। पानी हम 1 गिलास भर डालेंगे। अगर आपको ज़्यादा पानी की ज़रूरत हो तो फिर डालें। तो इसमें और मैं थोड़ा सा और पानी डाल देती हूँ, क्योंकि लग रहा है थोड़ा कम है पानी, तो और मैं डाल देती हूँ। और इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। तो इसको चलाते रहना है बिल्कुल लगातार, तो कि गुठलियाँ इसमें नहीं पड़ेगी। तो चलाते चलाते ये खुद लापसी के तरह तैयार हो जाएगी। हमारी देखिए लापसी तैयार हो गई है। इसको मैं चला रही हूँ लगातार। तो ये चलाते चलाते बिल्कुल तैयार हो गई है। अब इसमें मैं थोड़ा सा कुटी हुई इलायची को डाल देती हूँ। तो ये हरी इलायची को हमने इधर कूट के रख लिया था। अब इसको मैं इसमें मिक्स कर देती हूँ ताकि टेस्ट अच्छा इससे आ जाए थोड़ा सा। आप चाहें तो इसमें काजू बादाम भी दे सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ इलायची ही डाली हूँ। अभी देखिए, अच्छी तरह से हमारी ये गेहूं के आटे की लापसी तैयार हो गई है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं और ऊपर से काजू क्रश करके इसमें डाल देते हैं। तो ये अच्छी वीडियो तैयार हो गई है। अगर आपको ये मेरे वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे वीडियो के साथ बने रहिए और शुरू से लास्ट तक देखिए। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।